यहाँ पर मशीन की फर्क नहीं लगता है। आगे रखता हूँ बहुत ऊपर जाता हूँ, रास्ता तो आधा बचा ही है और लंबा होता हूँ। अरे यार कहीं भी कुछ भी हो जाए तो मालूम नहीं क्या मेरे मोबाइल में। अरे यार दिमाग में पड़ा। हाँ बोलिए बोलिए। अरे यार यहाँ व्यक्ति को कहाँ से सब टीचर के सब बंद होके बारिश कैसे आ जाऊँ यार
ठीक है बंदी किया बच्चे की बात तो जल्द ना दूसरा क्या बताऊंगा नहीं चौथा रख रहा हूँ एक रखने वाले Thank you.